Hello everyone. In the first part of chapter 22, we discuss about the characteristics of living things. Today in this part, we are going to discuss the interdependence of plants and animals. Means how plants and animal interdepends on each other, we will discuss. From the very beginning, both plants and animals have lived together side by side in an intimate association to form our biosphere. Very beginning se plant or animal live together, saath mein rehte hain, and they form our biosphere. They are dependent on each other for various functions. Bahut sare functions ke liye wo ek dusre ke upar depend hain. The interdependence between the plants and animal can be understood by the following aspect. So let's discuss them. First is nutritional interdependence. Plants and animal are strongly connected through their nutritional needs. Plant or animal अपनी nutritional need के लिए एक दूसरे से connected हैं. The green plants act as a producer in the ecosystem. Green plant को producer कहते हैं या वो producer की तरह act करते हैं because they synthesize food substances through the process of photosynthesis. क्योंकि green plant अपना food self बना सकते हैं by the process of photosynthesis. All the herbivores like sheep, goat, cow, horse, elephant, grasshopper, bees, and many more get the ready-made food supplies from the plants. जितने भी herbivorous animal होते हैं, herbivorous animal वो animal होते हैं जो plant या plant product को खाते हैं. All the plant eater animals are called herbivorous. तो जितने भी herbivorous animal होते हैं वो अपना food ready-madely लेते हैं plants से. कार्निवोरस एनिमल वो एनिमल जो हार्बिवोरस एनिमल को ईट करते हैं लाइक लॉयन वॉल्फ एक्सेट्रा ईट हार्बिवोरस एनिमल सो दीज आर ऑल्सो इनडायरेक्टली डिपेंड ऑन प्लांट्स सो वी कैन से दैट हार्बिवोरस एनिमल्स आर डायरेक्टली डिपेंड ऑन ग्रीन प्लांट वेयर एज कार्निवोरस एनिमल ईट द हार्बिवोरस एनिमल सो दे इनडायरेक्टली डिपेंड ऑन द प्लांट्स So, all the animals, whether they are herbivorous or carnivorous, depend on green plants for their food. Carbon dioxide and oxygen interdependence. Green plant utilize carbon dioxide, CO2, from the air during photosynthesis. Jab green plant apna food prepare karte hain, On that time, they release carbon dioxide, they need carbon dioxide gas. Green plant को carbon dioxide gas की ज़रूरत पड़ती है to prepare the food during photosynthesis process. So, green plant take that carbon dioxide from the atmosphere and वो carbon dioxide या CO2 gas release करते हैं all the animals during respiration. Because CO2 is harmful gas which need to be removed from the air. सारे animals के लिए CO2 एक harmful gas है तो वो उस CO2 gas को release करते हैं and plant take that CO2. Plant do this task continuously and keep the air clean and breathable. Plant continuously carbon dioxide gas लेते रहते हैं जिससे air clean रहती है और बदले में ऑक्सीजन रिलीज करते हैं ग्रीन प्लांट और वो ऑक्सीजन को ऑल द एनिमल्स टेक टू ब्रीथ सो दैट्स हाउ द डेलिकेट बैलेंस ऑफ एयर इज मेंटेन्ड बाय प्लांट्स एंड एनिमल्स टुगेदर और इस तरह से एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का बैलेंस बना रहता है बाय द हेल्प ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स टुगेदर Interdependence in pollination
मैनी इंसेक्ट लाइक बीज बटरफ्लाइज आंट एक्सेट्रा विजिट फ्लावर्स टू कलेक्ट नेक्टर एंड पोलेंस। बहुत सारे इंसेक्ट जैसे बीज बटरफ्लाई फ्लावर पे जाते हैं फॉर द कलेक्शन ऑफ नेक्टर। वाइल मूविंग फ्रॉम वन फ्लावर टू अनादर द स्टिकी पोलन ग्रेन प्रोड्यूस बाय द मेल। पोलन ग्रेन जो है मेल प्रोडक्शन होता है, मेल गैमेट्स होते हैं, वो उन इंसेक्ट की लेग या फिर विंग से स्टिक हो जाते हैं। जब वही एनिमल सिट ऑन द अनादर फ्लावर किसी और फ्लावर पे जाते हैं तो पोलन ग्रेन गेट ट्रांसफर्ड, तो पोलन ग्रेन का ट्रांसफर हो जाता है टू द स्टिकी सरफेस ऑफ स्टिग्मा। स्टिकी सरफेस होती है स्टिग्मा, वहाँ पे स्टिग्मा एक फीमेल पार्ट होता है ऑफ द फ्लावर। दिस एक्ट इज कॉल्ड क्रॉस पोलिनेशन। तो पोलन ग्रेन का इस तरह से ट्रांसफर होना फ्रॉम मेल पार्ट टू द फीमेल पार्ट इज कॉल्ड क्रॉस पोलिनेशन एंड इट इज एन इम्पॉर्टेंट टास्क परफॉर्म थ्रू इंटरडिपेंडेंस ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल। इस तरह से इंसेक्ट गेट देयर नेक्टर वेयर एज पोलिनेशन इज डन। सो दैट्स हाउ बोथ इंसेक्ट एंड प्लांट्स हेल्पिंग ईच अदर, इंटरडिपेंडेंस इन डिस्पर्जल ऑफ सीड एंड फ्रूट्स। एनिमल्स प्ले अ वाइटल रोल इन द डिस्पर्जल ऑफ सीड एंड फ्रूट्स ऑफ फ्लावरिंग प्लांट। एनिमल्स सीड डिस्पर्जल में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। सीड्स डेवलप हुक्स और स्टिकी हेयर विच अटैच टू द बॉडी ऑफ एनिमल्स विजिटिंग टू द प्लांट इन सर्च ऑफ द फूड। सीड की सरफेस पे हुक और स्टिकी हेयर डेवलप हो जाते हैं और जब एनिमल फूड की सर्च में प्लांट तक आते हैं तो वो उनकी बॉडी से स्टिक हो जाते हैं। स्क्वेरल्स हाइड सीड्स एंड नट्स इन द ग्राउंड विच रिजल्ट इन द ग्रोइंग न्यू प्लांट्स। दीज सीड्स आर कैरीड टू डिस्टेंस प्लेसेस बाय एनिमल्स। समटाइम्स द अनडाइजेस्टेड सीड्स कम आउट थ्रू द डाइजेस्टिव ट्रैक ऑफ एनिमल्स एंड गेट डिस्पर्स्ड एट फार ऑफ प्लेसेस। कई बारी जब एनिमल अनडाइजेस्टेड सीड को अपने डाइजेस्टिव ट्रैक से रिमूव करते हैं, रिलीज करते हैं, तो भी सीड डिस्पर्जल हो जाता है। व्हेन एनिमल्स कंज्यूम सीड तो वो अनडाइजेस्टेड सीड उनकी बॉडी से डाइजेस्टिव ट्रैक के थ्रू होता हुआ बाहर आ जाता है एंड दैट्स हाउ सीड गेट डिस्पर्स्ड एट फार ऑफ प्लेसेस। नेक्स्ट इज इंटरडिपेंडेंस इन रिलेशन टू एरिएशन एंड न्यूट्रिशन। अर्थवॉर्म कॉन्ट्रीब्यूट अ लॉट टू द फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल। सॉइल को फर्टाइल बनाने में अर्थवॉर्म का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। इट फीड्स ऑन डिकेइंग मैटर ऑफ सॉइल। अर्थवॉर्म सॉइल के अंदर सड़ी गली चीज़ों को खाता है एंड व्हेन इट मूव्स अबाउट इन सॉइल बुरोज आर फॉर्म। और वो बुरोज मीन्स होल या टनल बना देता है सॉइल में एंड दिस बुरोज मेक द सॉइल एरी ऑटोमेटिकली। और इस होल की वजह से सॉइल एयरी हो जाती है, यानी कि सॉइल में एयर की एंट्री इजीली हो जाती है और उससे क्या होता है इनेबलिंग द प्लांट्स टू ग्रो मोर रैपिडली, कि प्लांट की जो ग्रोथ होती है वो अच्छी होती है, तेज होती है। डिकेइंग लीव्स आर ईटन बाय द अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म डिकेइंग लीव्स को यानी कि सड़ी गली लीव्स को खाता है एंड इट्स फिकल मैटर एड्स मिनरल एंड ह्यूमस टू द सॉइल। और वो सॉइल को मिनरल्स और ह्यूमस प्रोवाइड करता है विच इंक्रीजेस द प्रोडक्टिविटी ऑफ द सॉइल। उससे सॉइल की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होती है। इट इज द अर्थवॉर्म। इंटरडिपेंडेंस फॉर शेल्टर एंड डिफेंस। मैनी इंसेक्ट लाइक बीटल वास्प मोथ एक्सेट्रा प्रोटेक्ट देयर ऑफस्प्रिंग बाय डिपॉजिटिंग एग्स ऑन द प्लांट पार्ट्स।
बहुत सारे इंसेक्ट जैसे बिटल या मौत अपने ऑस्प्रिंग को प्रोटेक्ट करते हैं बाय डिपॉजिटिंग एग ऑन द प्लांट पार्ट्स। प्लांट के किसी पार्ट में अपने एग को डिपॉजिट करके दे प्रोटेक्ट देयर ऑस्प्रिंग। द एग्स डेवलप अ गाल अराउंड देम फॉर प्रोटेक्शन। एग के आसपास वो एक गाल बना देते हैं प्रोटेक्शन के लिए और फिर उस गाल के थ्रू इमैच्योर इंसेक्ट कम आउट। बिटल्स लिव विद इन द लीफ टेंट ड्यूरिंग डे टाइम। आंट बिल्ड देयर कॉलोनीज इन अंडरग्राउंड स्टेम एंड हॉलोज ऑफ ट्री। बर्ड्स बिल्ड देयर नेस्ट हाई अप इन द ट्रीज टू बी सेफ फ्रॉम अटैक ऑफ द प्रेडेटर्स। कुछ इंसेक्ट या फिर आंट स्टेम अंडरग्राउंड स्टेम में अपनी कॉलोनी बनाते हैं। बर्ड्स अपने नेस्ट को बिल्ड करती है हाई अप इन द ट्रीज, ट्री के किसी हाई पार्ट पे, टू बी सेफ फ्रॉम अटैक ऑफ द प्रेडेटर्स, प्रेडेटर्स या शिकारी से बचने के लिए। सिम्बायोसिस। द टर्म सिम्बायोसिस मीन्स सिचुएशन व्हेन टू और मोर ऑर्गेनिज्म लिव टुगेदर एंड बेनिफिट मैच्योरली बाय देयर एसोसिएशन। सिम्बायोसिस एक ऐसा एक्ट है, एक ऐसा टर्म है जिसमें दो या ज़्यादा ऑर्गेनिज्म एक साथ रहते हैं और एक दूसरे को हेल्पफुल होते हैं, एक दूसरे की हेल्प करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें तो ग्रीन प्लांट एंड एनिमल। ग्रीन प्लांट यूज CO2 रिलीज बाय द एनिमल्स। एनिमल जो CO2 रिलीज करते हैं उसका यूज़ ग्रीन प्लांट्स करते हैं फॉर प्रिपरेशन ऑफ द फूड एंड एनिमल्स थ्राइव ऑन द ऑक्सीजन सप्लाइड बाय द प्लांट्स। और प्लांट जो ऑक्सीजन रिलीज करते हैं उसको इंटेक करते हैं, उसको इनहेल करते हैं ऑल द एनिमल्स फॉर देयर सर्वाइवल। उसी तरह से कुछ बैक्टीरिया हमारी लार्ज इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होते हैं दैट इज़ हेल्पफुल इन द डाइजेशन ऑफ वेस्ट। वो वेस्ट फूड मटेरियल के डाइजेशन में हेल्पफुल होते हैं। सो ऑन दिस नोट योर चैप्टर इज़ फिनिश्ड। वेरी सून आई विल सेंड यू द एक्सरसाइज। थैंक यू।